أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. SEO کا پارٹ 2 ہے. SEO کے اوپر ہم مزید بات کریں گے. SEO سکھانے والے بہت سارے بہت بڑے ایکسپرٹس بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ بہت زیادہ ٹیکنیکل چیز ہے. وقت کے ساتھ ساتھ سیکھتے ہیں, انشاءاللہ ہم اس میں کافی ڈیپلی جائیں گے. میں تھوڑا سا بڑے کوشش کرتا ہوں کہ بڑے آسان طریقے سے سکھا سکوں, کیونکہ میرے ساتھ جو بہت اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں کافی سارے ایسے ہوتے ہیں جنہوں نے میٹرک کیا ہوا ہے, میٹرک کے بعد وہ جو ہے نا وہ اس فیلڈ میں آ رہے ہیں. تو میں بیسکلی اس طرح ٹریننگ کرتا ہوں جس طرح ایک بچے کو انگلی پکڑ کے سکھانا ہوتا ہے. تو سٹیپ بائی سٹیپ بڑی سلولی میں لے کے چلتا ہوں. لاسٹ چیپٹر میں ہم نے ایس سی او کے بارے میں دیکھا تھا کیا ہے, کیوں ہے, اور اس کے لیے ہم کس طریقے سے سرچ کر سکتے ہیں, ہمارے جو کی ورڈز ہیں ان کے بارے میں ہم کس طریقے سے سرچ کر سکتے ہیں. تو آپ لوگوں کے اپنے اپنے برانڈ نیم بن چکے ہوئے ہیں. کلیمانیا کلیم صاحب آپ کا ہے, سارے جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں تمام لوگوں کے اپنے اپنے برانڈز بنے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے. اب برانڈ کے ساتھ ہم نے کوئی ایسا اس طریقے سے کچھ لکھنا ہے اپنی ویب سائٹ پہ, اپنے پیجز پہ, اپنے چینلز پہ, کہ ہم رینک کریں, ٹھیک ہے. ہمارا یونیک نیم تو آ گیا, کلیمانیا ہے, علیزہ ہے, علیزہ وارڈروب کنسلٹنٹ ہے, ایشلے کیریئر کنسلٹنٹ ہیں, ٹھیک وغیرہ. اسی طریقے سے آپ لوگ جو ہے ایک کا یونیک نیم تو بن چکا ہے, لیکن اس یونیک نیم کو دنیا نہیں جانتی, اس کو پروموٹ کرنا پڑے گا, ٹھیک ہو گیا. کلیمانیا کو کوئی بھی نہیں جانتا, الفان سے میرا اپنا برانڈ ہے کوئی بھی نہیں جانتا, جس کو پروموٹ کرنا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. پروموٹ کرنے کے لیے پھر مختلف طریقے کار, ایڈورٹیزمنٹس اور ساری چیزیں کی جاتی ہیں, اس کے اوپر بھی ہم انشاءاللہ تعالیٰ کریں گے. لیکن اس کے ساتھ جو بیسک چیز ہے کہ ہمارے متعلق لوگ سرچ کیا کرتے ہیں اور ان کو ہم جو ہے ایز اے کی ورڈ یوز کرتے ہوئے اپنے کانٹینٹ میں جب ڈالیں گے تو لوگ ہمارے بارے میں جب سرچ کرنا شروع کریں گے تو ہماری ہی ویب سائٹس پیجز ٹاپ پہ انشاءاللہ رینک کرنا شروع کر دیں گے. تو آج ہم بات کریں گے کہ ہم نے تھوڑا سا اپنا ڈسکرپشن کانٹینٹ کس طرح بنانا ہے, ٹھیک ہو گیا. تو سب سے پہلے تو ہم ویری سمپل وہی طریقہ کار جو ہم نے لاسٹ چیک کیا تھا کہ ہم بیسکلی کیا کریں گے, یہاں پہ جا کے لکھیں گے کہ میں کیا کرنا چاہتا ہوں. ہمارا میں نے ایک نیا پروگرام ہم لوگوں نے شروع کیا, شاپی فائی لانچ پیڈ, شاپی فائی لانچ پیڈ, LAUNCH پیڈ, ٹھیک ہو گیا نا. اب شاپی فائی لانچ پیڈ کے بارے میں اگر کوئی آتا ہے ہم لکھے گا تو سب سے پہلے تو شاپی فائی کا اپنا ہی آئے گا, ٹھیک ہے نا. اور لانچ پیڈ کے حوالے سے بھی کچھ لوگوں نے اپنی کوئی چیزیں جو ہے وہ ٹھیک ہے, شاپی فائی کے اپنے لانچ پیڈس ہیں, ٹھیک ہو گیا. ہماری یہاں پہ آپ کو کہیں کہیں بھی کوئی چیز نظر نہیں آئے گی, کیونکہ شاپی فائی ایک ایسا لفظ ہے, ایک ایسا کی ورڈ ہے جو کروڑوں کے حساب سے ویب سائٹس نے یوز کیا ہوا ہے, اور شاپی فائی لانچ پیڈ کے حوالے سے ہی کوئی 5-5.5 لاکھ ہمارے پاس یہاں پہ ریزلٹس موجود ہیں, ٹھیک ہے. اب اس میں کیا کروں گا میں, یہ دیکھیں سب سے پہلے تو دیکھیں لوگ کیا کیا چیزیں سرچ کر رہے ہیں. ایپ, شاپی فائی ورسز لانچ پیڈ, شارٹ ڈسکرپشن, ایپ ایگزامپلس, ای کامرس اسٹور ایگزامپلس, ٹھیک ہو گیا نا. تو یہاں پہ ای کامرس سب سے پہلے آ گیا ہے, اور ہم چونکہ ٹیچنگ سے شعبے سے ہیں تو ٹھیک ہے نا, ہم یہاں پہ وہی چیز لکھیں گے جو ہم اپنے اس میں لکھنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اسٹل یہ دیکھیں کہ پھر بھی ہمارے پاس یہاں پہ ایک چھوٹا سا ہمارا فرسٹ یہ یوٹیوب چینل کے اوپر چونکہ ہماری ویڈیوز موجود ہیں اس حوالے سے, تو یہ سامنے چیزیں آ چکی ہیں, ٹھیک ہے. اسٹارٹ ارننگ ود ان 15 ڈیز, شاپی فائی لانچ پیڈ, الٹیمیٹ شاپی فائی سکسیس پلیٹفارم, اسٹارٹ ارننگ ان 15 ڈیز, ٹھیک ہو گیا نا. شاپی فائی کے حوالے سے اگر صرف شاپی فائی لانچ پیڈ بھی نہیں لکھا جائے گا
ठीक है ना, शॉपिफाई स्टार्ट अर्निंग विद इन 15 डेज, तो फिर भी हमारे ही वीडियो सामने आने शुरू हो जाएंगे इंशाल्लाह ताला। वेरी सिंपल, ठीक है। लेकिन लोग क्या सर्च कर रहे हैं इसके हवाले से, जब मैंने ये लिखा है तो आप ये देखें, पार्टनर कमीशन, रियल वेज टू मेक मनी फ्रॉम होम फॉर फ्री, सीक्रेट वेबसाइट टू मेक मनी, पार्टनर प्रोग्राम्स, ठीक है ना, हाउ टू अर्न मनी विदाउट एनी इन्वेस्टमेंट, हाउ टू अर्न मनी ऑनलाइन, ठीक हो गया। तो मैं क्या करूँगा, मैं सिंपली इन तमाम चीज़ों को यहाँ से कॉपी करना चाहूँगा। जी, मैं यहाँ पे एक VP ऑनलाइन विजुअल वर्ल्ड का एक सॉफ्टवेयर है, ये यूज़ कर रहा हूँ ऑनलाइन ही रिकॉर्डिंग पर्पज़ के लिए। वैसे आप वर्ड या कोई भी वर्ड एडिटर जो है आपके कंप्यूटर में है वो यूज़ कर सकते हैं। करना क्या है, ये मैंने बेसिकली सबसे पहले तो इतनी ही इस चीज़ को कॉपी किया है, कंट्रोल सी, और यहाँ पे आके मैं पेस्ट कर रहा हूँ, और उसके बाद मैंने इसकी सजेशंस में जा रहा हूँ, ठीक है ना, पार्टनर कमीशन, ठीक हो गया। ये पार्टनर कमीशन को मैंने कंट्रोल सी कॉपी किया है, और यहाँ पे कंट्रोल वी, ठीक हो गया। और उसके बाद वापस मैं जा रहा हूँ, ठीक है, रियल वेज टू मेक, ठीक हो गया, रियल मेक वेज, कंट्रोल सी, इन सब को मैं यहाँ पे कंट्रोल वी कर रहा हूँ, और ठीक हो गया जी। फिलहाल हम यही चीज़ें ले सकते हैं, आप इसके ऊपर मज़ीद सर्च कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने अपना LAUNCH पैड, ठीक है, प्रोग्राम, ठीक हो गया। अब ये मैंने अपने वर्ड में यहाँ पे पेस्ट कर लिए वो तमाम चीज़ें, ठीक हो गया ना। अब द टाइटल ऑफ माय ट्रेनिंग कोचिंग प्रोग्राम इज, जी इसके आगे मैंने एंटर करके पार्टनर कमीशन कोमा कर दूंगा, रियल वेज टू मेक मनी फ्रॉम होम फॉर फ्री कोमा कर दूंगा, यहाँ पे सीक्रेट वेबसाइट टू मेक मनी कोमा, शॉपिफाई पार्टनर प्रोग्राम कोमा, सेफ वेज टू मेक मनी ऑनलाइन, ठीक हो गया। द टाइटल ऑफ माई कोचिंग प्रोग्राम इज शॉपिफाई लॉन्च पैड, जो कि मेरा ब्रांड नेम और मेरा उसमें जो मैं चाह रहा था जिस चीज़ के बारे में प्रमोशन करनी है, स्टार्ट अर्निंग विद इन 15 डेज। और उसके हवाले से जब मैंने गूगल में सर्च किया तो जो जो चीज़ें गूगल के ऊपर लोग मुझे सजेशन में आई हैं कि क्या लोग सर्च कर रहे हैं, उसमें पार्टनर कमीशन, रियल वेज टू मेक मनी फ्रॉम होम फॉर फ्री, सीक्रेट वेबसाइट्स टू मेक मनी, Shopify पार्टनर प्रोग्राम, सेफ वे टू मेक मनी ऑनलाइन, प्लीज राइट मी ए डिस्क्रिप्शन फॉर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म फॉर SEO purposes for this coaching program, ठीक हो गया ना। प्लीज़ राइट मी, इसको मैंने कंट्रोल एक्स कर दिया,
और इसके बाद एंटर कर दिया कंट्रोल वी। ठीक है ना। एंड इंक्लूड फॉलोइंग थिंग्स इन माय डिस्क्रिप्शन। मैंने आपको बताया था जिस वक्त हम चैट जीपीटी पे काम करेंगे तो जितना हम प्रिसाइज होके काम कर सकेंगे उतना हम जो है इसको ज़्यादा बेहतर रिजल्ट्स ले सकेंगे। ठीक है। द टाइटल ऑफ माई कोचिंग प्रोग्राम इज शॉपिफाई लॉन्च पैड प्रोग्राम, जो कि मेरा बेसिकली मैं इसमें से प्रोग्राम निकालना चाहूँगा। ठीक है। शॉपिफाई लॉन्च पैड जो कि मेरा टाइटल है, ये मेरा ब्रांड नेम है, और उसका मकसद क्या है? स्टार्ट अर्निंग विद इन 15 डेज विद शॉपिफाई, विद शॉपिफाई। ठीक हो गया। प्लीज राइट मी ए डिस्क्रिप्शन फॉर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स फॉर एसईओ पर्पजेज फॉर दिस कोचिंग प्रोग्राम। ठीक है ना। एंड इंक्लूड फॉलोइंग थिंग्स इन माय डिस्क्रिप्शन: पार्टनर कमीशन, रियल वेज टू मेक मनी फ्रॉम होम फॉर फ्री, सीक्रेट वेबसाइट टू मेक मनी, शॉपिफाई पार्टनर प्रोग्राम, सेफ वेज टू मेक मनी ऑनलाइन। ठीक है। इसमें एक लफ्ज़, प्लीज राइट मी एन एंगेजिंग का मतलब ये होता है कि वो लोगों को एंगेज कर सके, लोग जो है उसमें आके आपके साथ इंटरेक्ट करना चाहे। इंगेजिंग एंड यूनिक, कुछ भी आप लफ्ज़ लिख सकते हैं अपने हिसाब से अपनी। ठीक है ना। अट्रैक्टिव एंड अट्रैक्टिव कर सकता हूँ मैं, इससे बेहतर है कि इसको मैं अट्रैक्टिव कर दूँ। कंट्रोल जी, सॉरी, अट्रैक्टिव। ठीक हो गया। अब ये तमाम चीज़ें जो है मैं बड़ी तफसील से सोच समझ के मैंने इसे कॉपी किया है, चैट जीपीटी में आया हूँ। तो यहाँ पे मैं वो जो चीज़ लिखी थी वहाँ पे मैंने करने का मकसद, यहाँ पे भी आप कर सकते हो बजाते खुद लिखते हुए, लेकिन ये है कि वो वहाँ पे मैं इजीली होके किसी भी वर्ड डॉक्यूमेंट्स में वर्ड के उस अंदर कर सकता हूँ। वर्ड है या नोट पैड है या वट्स एवर या ऑनलाइन कोई इस तरह की चीज़ जिस तरह कर रहे हैं, जिस तरह मैंने यूज़ की है, कंट्रोल वी, और मैंने इसको एंटर कर दिया। देखें जी, इसने एक पूरी जो है खूबसूरत सी यहाँ पे डिस्क्रिप्शन लिख दी है, जिसमें उसने नीचे हैशटैग्स भी दे दिए हैं कुछ: शॉपिफाई लॉन्च पैड, मेक मनी फ्रॉम होम, शॉपिफाई पार्टनर, ऑनलाइन बिजनेस, फाइनेंशियल फ्रीडम। एक चीज़ ध्यान में रखें कि चैट जीपीटी से कॉपी पेस्ट नहीं करना। कंट्रोल सी करूँगा, वापस मैं इसी में आऊँगा, एंटर कर रहा हूँ, ठीक हो गया, और कंट्रोल वी कर रहा हूँ जो कि मैंने वहाँ से पेस्ट किया हुआ है। ठीक हो गया। वरी नहीं कीजिएगा अगर यहाँ से किसी जगह से डिलीट कर देते हैं। चैट जीपीटी में अगर आप साइन इन हैं तो आपके तमाम चीज़ें यहाँ पे जो मैंने पहले यहाँ पे सर्च करता रहा हूँ तो यहाँ पे रिकॉर्ड में मौजूद होती रहेंगी। यानी पिछले साल यानी 2-3 महीने पहले की भी जो यहाँ पे थी, फ्रॉम यहाँ पे तमाम चीज़ें सेव है, तो ये आपके पास सेव रहती हैं। अच्छा जी, ये आपके पास आ गया है दोबारा। ठीक है। आप इसको क्या करेंगे, यहाँ से इस तरह की चीज़ें जो सबसे पहले तो डिलीट करें, ठीक हो गया, और इसको थोड़ा सा हम चेंज कर रहे हैं कुछ, ठीक हो गया ना। यहाँ से एंटर कर देते हैं। आर यू टायर्ड ऑफ एंडलेस सर्चेज में मनी फ्रॉम होम? लुक नो फर्दर, अवर कोचिंग प्रोग्राम व्हील्स अनव्हील्स की जगह पे यहाँ पे हम देखें, हमारे पास वर्ड में यहाँ पे सिनोनिमस होते हैं, वहाँ से आप कर सकते हैं। ठीक है ना। अनव्हील्स की जगह पे मैं रिव्हील्स कर दूंगा, रिव्हील्स।
ठीक है, द रियल सीक्रेट टू मेक मनी ऑनलाइन ऑल फ्रॉम द कंफर्ट ऑफ योर ओन होम एंड बेस्ट ऑफ ऑल इट इज एब्सोल्यूट फ्री टू गेट स्टार्टेड। ठीक हो गया, ज्वाइन अवर प्रोग्राम। ठीक है ना, ये यहाँ से मैं ये डिलीट करना चाहूँगा क्योंकि ये इसके मुताबिक नहीं है। इट्स नॉट फ्री, यू हैव टू स्पेंड $1 ऑन शॉपिफाई प्लेटफॉर्म, और उसके बाद जो है मोर मुख्तलिफ कोई एक्सपेंसेस हैं जो आप करते हैं। ज्वाइन अवर प्रोग्राम एंड अनलॉक द पावर ऑफ शॉपिफाई पार्टनर प्रोग्राम। ठीक है ना, शॉपिफाई लॉन्च पैड प्रोग्राम मैं यहाँ पे करूँगा। ठीक हो गया ना, उसने चूँकि मैंने पार्टनर के हवाले से लिखा था। ठीक है, यहाँ पे मैं लॉन्च पैड ऐड करूँगा, पैड। ठीक है, शॉपिफाई, शॉपिफाई पार्टनर प्रोग्राम। ठीक हो गया ना, यहाँ पे कोमा डाल देते हैं। वेयर यू नॉट ओनली बिल्ड योर ओन थ्राइविंग ई कॉमर्स एम्पायर। ठीक है ना, ओन थ्राइविंग की जगह पे मैं यहाँ पे अट्रैक्टिव, ठीक है, ई कॉमर्स एम्पायर बट ऑल्सो अर्न कमीशन एज ए पार्टनर। ठीक है, ये चीज़ें मैं डिलीट करूँगा। विथ शॉपिफाई लॉन्च पैड, यहाँ पे मैं लॉन्च पैड लिखना चाहूँगा, और द अर्निंग पोटेंशियल इज लिमिटलेस, वी विल गाइड यू एवरी स्टेप ऑफ द वे। बट वेट, देर इज मोर, वी विल रिवील एक्सक्लूसिव सीक्रेट्स, वेबसाइट्स एंड स्ट्रेटजी टू बूस्ट योर इनकम एंड इंश्योर योर सक्सेस। नो मोर गेस वर्क और स्कैम्स, जस्ट सेव एंड प्रूवन मेथड टू मेक मनी ऑनलाइन। डोंट मिस आउट ऑन दिस अपॉर्चुनिटी टू ट्रांसफॉर्म योर लाइफ एंड स्टार्ट अर्निंग विद शॉपिफाई इन जस्ट 15 डेज। ज्वाइन शॉपिफाई लॉन्च पैड एंड नाउ एंड लेट्स एम्बार्क ऑन दिस एंड लेट्स वॉक ऑन दिस। ठीक है, लेट्स वॉक ऑन दिस एक्साइटिंग जर्नी टुगेदर। ठीक हो गया, फिर मैं बाहर वापस कर रहा हूँ, एंटर कर दिया। नीचे उन्होंने हमारे पास सारे, ठीक हो गया ना, वो तमाम चीज़ें जो हमने उसको लिखी थी उसके मुताबिक इसने खूबसूरत सी जो है वो डिस्क्रिप्शन लिख दी है। ठीक है ना, रेडी टू लॉन्च योर शॉपिफाई सक्सेस स्टोरी राइट नाउ। ठीक है, RIGHT नाउ। ठीक हो गया, एक्सक्लेमेशन मार्क दे रहा हूँ। ओके जी, अब ये देखें जी, मैंने इसमें कुछ ना कुछ थोड़ी बहुत चेंजेस भी कर दी हैं। ठीक है, ताकि ये टोटल AI जनरेटेड ना रह जाए। ठीक है ना, अब मैं इसमें कुछ और चीज़ें एंटर करना चाहता हूँ। नो वरीज, इवन इफ यू आर फ्रॉम ए रिमोट एरिया वेयर मोस्ट ऑफ दी पेमेंट चैनल आर नॉट वर्किंग। ठीक होगा ना, नो वरीज, इवन इफ यू आर फ्रॉम रिमोट एरियाज वेयर मोस्ट ऑफ द पेमेंट चैनल आर नॉट वर्किंग, पेमेंट चैनल एंड डिलीवरी मेथड्स आर नॉट वर्किंग। ठीक हो गया, मैंने उन लोगों के लिए भी लिख दिया है जो लोग ऐसे इलाकों में रहते हैं जहाँ पे बहुत सारे जो है पेमेंट चैनल्स, जैसे पेपाल शॉप और इस तरह के पेमेंट चैनल्स अवेलेबल नहीं है, या डिलीवरी के चैनल मेथड्स अवेलेबल नहीं है। स्टिल हमारा लॉन्च पैड एक ऐसा तरीका कार सिखा रहा है जिसके ज़रिए आप उसको यूज़ करते हुए
आप अपनी अर्निंग शुरू कर सकते हैं एंड दैट इज विद इन 15 डेज इंशाल्लाह। अब ये मेरे पास एक बड़ी खूबसूरत सी डिस्क्रिप्शन बन चुकी है, इसे मैंने कर ली है कॉपी, ठीक है, और इसको मैंने सेव करके रखना है लाजमी तौर पे अपने पास कहीं ना कहीं। अब आ जाता हूँ मैं सबसे पहले तो अपने YouTube चैनल में। YouTube चैनल में सबसे पहले तो मैं यहाँ से सिंपली जाऊँगा अपने YouTube स्टूडियो में, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे पास कस्टमाइजेशन में आप आएंगे तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें आपसे वो आप बता सकते हैं इनके बारे में, बेसिक इन्फो में जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे आपके पास डिस्क्रिप्शन है, ठीक हो गया ना। तो यहाँ से मैं क्या करूँगा, मैं डिस्क्रिप्शन में ये भी अपनी रखना चाहता हूँ और डिस्क्रिप्शन में मैं मज़ीद कोई डिस्क्रिप्शन जब वीडियो में डालना चाहो तो वो भी डाल सकता हूँ, ठीक है ना। यहाँ पे मैंने कंट्रोल वी कर दिया है और ये गलती से ये रह गया था, ठीक हो गया ना। एंटर कर देता हूँ, ठीक हो गया। तो ये मैंने सबसे पहले मेरी ओके इट इज़ मोर देन, ठीक है, तो मैंने ये 1000 वर्ड से कम करके यहाँ पे पब्लिश कर दी है। दूसरी चीज़ हमने इसमें जानी है सेटिंग्स में। यूट्यूब चैनल में ही है हम लोग, अपने स्टूडियो में हैं, तो यहाँ पे अपलोड डिफॉल्ट्स आएंगे आपको। यहाँ पे आप अपना बेसिकली डिस्क्रिप्शन आपने लिखी होती है और यहाँ पे 5000 वर्ड्स तक आप लिख सकते हैं, ठीक हो गया। तो मैंने क्या किया है, मैंने कंट्रोल ए करके इसको डिलीट कर दिया और जो मैंने अभी उस प्रोग्राम के हवाले से, ठीक है, ये मेरे पास 1288 वर्ड्स हैं, ठीक हो गया। जहन रखी में रखिएगा कि ये आपके पास अपलोड डिफॉल्ट है, मींस ये चीज़ आपके चैनल में हर वीडियो के साथ रहेगी। इसको आप सेव कर लेंगे, ठीक हो गया। दोबारा इसी में मैं जाऊंगा सेटिंग्स में, ठीक हो गया, अपलोड डिफॉल्ट्स में, और यहाँ पे मेरे पास यहाँ पे आप देखेंगे नीचे टैग्स भी है। तो जो टैग्स इसने मुझे यहाँ से दिए थे ये टैग्स भी मुझे चाहिए, ठीक हो गया। सबको मैं कॉपी करूँगा कंट्रोल सी, या यहाँ से जहाँ पे मैंने पहले लिखा हुआ था मुझे ये तमाम चीज़ें चाहिए, कंट्रोल सी करके अगेन कंट्रोल वी कर रहा हूँ। और अब मुझे ये हैश टैग्स के नहीं चाहिए, मुझे यहाँ पे कॉमास देने हैं, ठीक हो गया। याद रखें जब हम टैग्स लिखते हैं तो यहाँ पे हमें कॉमास लिख करने पड़ते हैं, हैश टैग्स नहीं लगाने होते। कंट्रोल सी कर दिया, मैंने कॉपी कर लिया है, वापस मैं अपने यूट्यूब चैनल में आ रहा हूँ और ये मैंने यहाँ पे कंट्रोल वी, ठीक है। ये हमारे पास 500 वर्ड्स तक होती है। कुछ चीज़ें मैं इसमें से पुरानी अपनी डिलीट कर दूंगा, ठीक है, 500 वर्ड्स क्योंकि वो पहले मैंने सेव की हुई थी। अब ये तमाम नई चीज़ें जो थी हमारा लॉन्च पैड के हवाले से वो इसमें आ चुकी है, ठीक है। और इसमें एक वर्ड जो है वो आपने लाजमी रखना है जो आपका शॉपिफाई लॉन्च पैड, जी बिल्कुल ये मौजूद है हमारे पास, ठीक है, जो कि मेरा ब्रांड नेम है, क्लीमानिया है, अलीजा रॉयल थ्रेड है, एशले कैरियर कंसल्टेंट है, जो भी आपका टाइटल है, जो आपका ब्रांड नेम है, वो आपने लाजमी हर जगह पे इसको रखना है। इसको सिंपली सेव कर दें, आपका चैनल जो है वो चेंज हो चुका है। अच्छा एक चीज़ और, ये हैंडल, दिस इज़ ए हैंडल ऑफ योर चैनल। आमतौर पे लोगों को इसके बारे में नहीं पता होता, वो जिसे एज इट इज़ छोड़ देते हैं, तो यूट्यूब जो है बाय डिफ़ॉल्ट कोई भी चीज़ इसके ऊपर लिख देता है, ठीक है, जो आपके नाम से मिलती जुलती होती है। ये हैंडल आपने लाजमी बनाना है। सबसे पहले तो कोशिश करें कि हैंडल आपका वो बने जो आप यूज़ कर रहे हैं,
ठीक है। फॉर एग्जाम्पल इसको मैं शॉपिफाई लॉन्च, मैं इसको चेंज नहीं करना चाहता कुछ वजुहत की वजह से, बहरहाल आप शॉपिफाई लॉन्च पैड इसको रखना चाहेंगे तो अगर वो आपके लिए हो तो ज़्यादा बेहतर है, इट्स बेटर। शॉपिफाई लॉन्च पैड बेसिकली हमारा एक बड़ा शॉर्ट शॉर्ट प्रोग्राम होगा, वो ज़्यादा लंबा नहीं चलेगा, 2-3 महीने 4 महीने तक ये, उसके बाद चूंकि ये चीज़ें आती हैं नई, से नई चीज़ें आ जाती हैं, लेकिन ये सिर्फ सिखाने के लिए ये सारी चीज़ें मैंने इसको आपके साथ सेट की है। इसके बाद मैंने इसको सेव कर दिया है, पब्लिश कर दिया है, दोबारा मैं कस्टमाइजेशन में जा रहा हूँ, सिक इन्फो में जा रहा हूँ, ठीक है। ये गिल्ड ऑफ इंटर, यहाँ पे मैं अपना नाम रख सकता हूँ, इसको आप जब मर्जी चेंज कर सकते हैं, ठीक है ना। शॉपिफाई लॉन्च पैड, और इसको मैंने पब्लिश कर दिया। अब हमारा ये चैनल काफ़ी हद तक ऑप्टिमाइज हो चुका हुआ है। जब भी कोई शख्स हमारे मतलब चीज़ सर्च करना चाहेगा, जिस तरीके से हमें गूगल ने सजेशन दिए, तो ये तमाम चीज़ें हमने अपने यूट्यूब के चैनल में डाल दी हैं, ठीक है। आप शॉपिफाई के ऊपर के मतलब, शॉपिफाई अर्निंग के मतलब कोई चीज़ कोई जानना चाहेगा तो उसके पास मोस्ट प्रोबेबली हमारा चैनल जो है टॉप पे आना शुरू हो जाएगा। अगर शॉपिफाई लॉन्च पैड हमारा लफ्ज़ मशहूर हो जाता है तो हमारे टैग्स में भी है, जो कि सिर्फ हमारे ही टैग्स में, ठीक है ना। हमारा नेम भी है, हमारा हैंडल भी है, एंड एवरीथिंग इज रेडी फॉर यूज़। नेक्स्ट हम आ जाते हैं फेसबुक के ऊपर। फेसबुक पेज के ऊपर सिंपली आपने अपना एक पेज बनाया हुआ है, क्लिमानिया का पेज बना हुआ है, लीजर ऑयल थ्रेड का पेज बना हुआ है। यहाँ पे आप क्या करेंगे, पेज पे जब आप आएंगे तो एडिट में आएंगे, ठीक है। यहाँ पे सारी आपकी इंफॉर्मेशन है, एडिट योर अबाउट इंफॉर्मेशन में आएंगे, यहाँ पे आपकी तमाम इंफॉर्मेशन जो है वो दी जा रही है। एडिट में ही पायो थी हमारी, ठीक हो गया। एडिट करूँगा और यहाँ पे मैं बहुत ज़्यादा लंबी नहीं लिख सकता, ठीक है। मेरे पास 255 करेक्टर्स है जो इसमें मैं मैक्सिमम लिख सकता हूँ। आपने उसी में से अपनी ये जो चीज़ है उसमें से मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो चीज़ें हैं वो आपने चूज करनी है। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ें आपके टैग्स हैं। कंट्रोल सी मैंने कर दिया है और वापस मैं फेसबुक के आया हूँ, कंट्रोल वी कर दिया है और इसको मैं सेव कर देता हूँ। मैंने अपने तमाम टैग जो वहाँ से लिए थे वो सारे इसमें पेस्ट कर दिए। शॉपिफाई पार्टनर, ऑनलाइन बिजनेस, फाइनेंशियल फ्रीडम, मेक मनी फ्रॉम होम, शॉपिफाई लॉन्च पैड, ठीक है। ये मैंने तमाम टैग शेयर नाउ इसे मैं कर रहा हूँ पब्लिकली। ओके, उसके बाद हमने क्या करना है, वापस आके अपनी एक पोस्ट बनानी है, ठीक है। एक नई पोस्ट बनाएंगे, मैं अपने शॉपिफाई लॉन्च पैड के पेज पे आ जाऊंगा। ओके सॉरी, आई एम एक्चुअली इन, ये पूरी की पूरी जो चीज़ है इसको मैं कॉपी करूंगा और लाके मैं अपने फेसबुक के ऊपर एक पोस्ट बना के पेस्ट कर दूंगा और पोस्ट कर दूंगा। इसे क्या किया है आपने, ये हमारे पास एक आ चुका है, इसको अगर मैं शेयर करूंगा, शेयर टू नाउ योर फीड, ठीक है, और शेयर कर दिया। शेयर लाजमी करें क्योंकि शेयर करने के बाद आपके फ्रेंड्स, फॉलोअर्स और उन सबको जा चुका होता है, एट द रेट फॉलोअर्स आप कर सकते हैं। तो इस तरीके से बेसिकली आपने एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन बनाया है जो आप अपने यूट्यूब पे और फेसबुक पे, इसी तरीके के ऊपर इसको इंस्टाग्राम पे, अपने टिकटॉक पे ऊपर और जितने भी आपके सोशल मीडिया यूज़ कर रहे हैं आप लोग, उन तमाम के ऊपर आपने ये डिस्क्रिप्शन जो है जगह जगह पे इसको आपने पेस्ट करना है। जब भी सर्च कोई ना कोई करेगा इन तमाम चीज़ों में से, तो आपके रिजल्ट्स आने के चांसेस बढ़ते जाएंगे। जितनी ज़्यादा चीज़ें वो सर्च करेगा, रैंक करने में मदद करेंगे। तो ये अपने अपने टाइटल्स के हिसाब से, अपने अपने ब्रांड्स के हिसाब से, अपने अपने वर्क के हिसाब से, अपने चैनल्स को इसी तरीके से जो है ज़्यादा बेहतर करें, SEO के लिए ऑप्टिमाइज़ करें, ठीक है ना। और फिर आप मेरे साथ शेयर करें आप लोगों ने इस हवाले से क्या वर्क किया। आपने सिंपली गूगल से सजेशंस लेनी है, ChatGPT से जो है उसके मुताबिक जो है आपने डिस्क्रिप्शन लिखनी है, उससे थोड़ा सा एडिट करना है अपने तरीके से, उसमें कोई चीज़ इजाफा करना है, कमी करनी है, बेशी करनी है, वो आप कर सकते। उसके बाद
चैनल के ऊपर आपने उसकी जो डिस्क्रिप्शन है उसमें पेस्ट कर देना है। बाय डिफ़ॉल्ट जितनी भी आप वीडियोस करेंगे वो तमाम के अंदर जो है पहले से इम्बेड होगी तमाम चीज़ें। इसी तरीके से फेसबुक के ऊपर भी आपने इसको पोस्ट कर देना है, और नेक्स्ट टाइम पे जब भी आप पोस्ट करते हैं कोशिश करें ये चीज़ें उसके साथ पेस्ट करें। बहुत शुक्रिया, आज के लिए इतना ही काफ़ी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।